ये नकल पॉपिंग की साउंड कहाँ से आती है, मतलब उंगलियां मोड़ने पर आवाज आखिर कहाँ से आती है और क्यों आती है, आइए जानते हैं डे 11 राइट आंसर ऑफ रैंडम क्वेश्चन। दोस्तों आपने कभी ना कभी उंगलियां तो जरूर चटकाई होगी, लेकिन जो उंगलियां चटकाने पे साउंड निकलती है वो बड़ी ही सेटिस्फाइंग और रिलैक्सिंग होती है। दरअसल हमारे उंगलियों के जॉइंट में साइनोवियल फ्लूइड होता है जिसमें कुछ गैसेस मिक्स होती है। जब हम अपने उंगलियों को खींचते या बेंड करते हैं तो ये गैसेस बबल बनकर फट जाती है, जिससे हमें ये पॉपिंग आवाज सुनाई देती है। लेकिन ये दोबारा खींचने पर क्यों नहीं फटते, क्योंकि इन बबल्स को दोबारा बनने में ही 20-25 मिनट लग जाते हैं केमिकल रिएक्शन के चलते। वैसे ये आवाज बार बार निकालना सेफ है या नहीं कमेंट में जरूर बताना, और फॉलो लाइक सब्सक्राइब तो आप कर ही दोगे क्योंकि आपको जरूरत है नए नए ज्ञान की।